Greetings from English Flight Academy. Dear students, subscribers and new viewers, thank you so much for your encouraging response. Please continue doing it. New subscribers are requested to subscribe to our channel, English Flight Academy. Hit the bell icon to get notified for the newly uploaded videos in this grammar series. Remember, subscribers and viewers, if you don't click on all notification bell icon, you will not be able to get my newly uploaded videos. So do click all notifications bell icon. Click the like button and share this video with your family and friends. Let's begin lesson 3. In this lesson, you'll learn the use of is, am, are while speaking positive statements, negative statements, positive questions and negative questions. Watch this video very carefully because this is the foundation for further advanced grammar topics in this grammar series. Before we proceed to learn today's lesson, I would like to inform you about the beginning of a new vocabulary series so that you enrich your word power with this grammar series parallelly. Do maintain notes to note down the words which are taught in all the videos. Practice will definitely make this English learning journey a journey of excellence in true sense. Let's revise lesson 2, which we learnt in previous video. Use of a or an. A or an means one, ek. Urdu mein use ek kahenge. Okay. And an is used before a vowel or vowel sound, and a is used before a consonant or consonant sound. Jab hum noun se pehle adjective lagayenge, tab adjective kaun se letter se shuru hoga, wahi article use karenge. Okay. अगर वावल से या वावल साउंड से स्टार्ट हो रहा है तो एन का इस्तेमाल करेंगे, और अगर एडजेक्टिव कॉन्सोनेंट या कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है तो ए का इस्तेमाल करेंगे. ए विल बी यूज्ड विद अ कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट साउंड एंड एन विल बी यूज्ड विद अ वावल और वावल साउंड. एंड एडजेक्टिव्स यू ऑल नो दे आर द डिस्क्राइबिंग वर्ड्स. ओके, सो यू कैन सी इट ऑन द स्क्रीन. An old friend, an enormous dog, a difficult job, a music academy. So let's move on. I asked you to by heart this table. I hope you did it because this is the foundation. Once again, I repeat, this is the foundation. Okay. I ke saath am ka istemal hoga, he, she, it ke saath is ka istemal hoga, aur we, you, they ke saath are ka istemal hoga. Okay. Is ke maane है, एम के माने हूँ है, आर के माने हैं या हो है. मीनिंग भी मैंने बताया था पिछली मर्तबा, फिर एक बार रिवाइज कर लेते हैं. एम मीन्स हूँ, इज मीन्स है, आर के माने हैं या हो के. एम ए टीचर, मैं टीचर हूँ. शी इज अ डॉक्टर, वो डॉक्टर है. यू आर स्टूडेंट्स, आप स्टूडेंट्स हैं. उसी तरह मीनिंग ब्लेंड हो जाता है जब हम क्वेश्चंस बोलते हैं. तो मैंने कहा था इस शी ए डॉक्टर में इसका जो है मीनिंग क्या और है में आ जाता है, मतलब ब्लेंड हो जाता है मीनिंग. हमको दोबारा इस शी इज अ डॉक्टर कहने की ज़रूरत नहीं है. एम आई ए टीचर, क्या मैं टीचर हूँ. क्या और हूँ एम में ब्लेंड हो चुका है. आर यू ए स्टूडेंट, क्या आप स्टूडेंट हो. ओके, आर यू माई स्टूडेंट्स, क्या आप मेरे स्टूडेंट्स हैं. तो वहाँ पे क्या और हो पहले एग्जाम्पल में आर में ब्लेंड हो गया है, और दूसरे एग्जाम्पल में आर में जो है क्या और हैं ब्लेंड हो गया है, क्योंकि स्टूडेंट्स जो है वो प्लूरल है. आई होप इट्स वेरी क्लियर. जो फर्स्ट लेसन था उसमें मैंने समझाया था कि एडजेक्टिव नाउन्स या प्रोनाउन्स को डिस्क्राइब करते हैं, राइट. So just see a book, an interesting book, a car, a blue car, a teacher, an honest teacher, a doctor, a famous doctor, a dog, an enormous dog. तो adjectives जो हैं वो describe करते हैं nouns को या pronouns को. जब हम plural nouns के साथ adjectives का इस्तेमाल करते हैं
तो हम ए और एन को नहीं लिखेंगे क्योंकि ए और एन का मीनिंग एक है। तो हम यहाँ पे बुक्स जब लिखेंगे तो इंटरेस्टिंग बुक्स लिखेंगे, ओके। कार ब्लू कार्स, टीचर्स ऑनेस्ट टीचर्स, डॉक्टर्स फेमस डॉक्टर्स, ऑफिसर्स एफिशिएंट ऑफिसर्स। यूज ऑफ इज एम आर जब हम पॉजिटिव और नेगेटिव स्टेटमेंट्स के साथ करेंगे तो किस तरह करेंगे, आई एम ए टीचर, आई एम नॉट अ टीचर या आई एंट अ टीचर, ओके। ही इज अ डॉक्टर, ही इजंट अ डॉक्टर, वी आर डॉक्टर्स, वी आरंट डॉक्टर्स, ओके। उसी तरह सिंगुलर सब्जेक्ट लेंगे तो सीमा इजंट अ टीचर, आसिम एंड सीमा आरंट डॉक्टर्स, ओके। यूज ऑफ इज एम आर जब हम पॉजिटिव और नेगेटिव क्वेश्चंस में करेंगे तो किस तरह करेंगे, एम आई ए टीचर, आरंट आई ए टीचर या एंट आई ए टीचर, ओके। एंट आई ए टीचर इज मोर अप्रोप्रिएट, ओके। इज शी अ टीचर, इजंट शी अ टीचर, आर यू टीचर्स, आरंट यू टीचर्स। उस तरह से डिफरेंट सिंगुलर सब्जेक्ट भी ले सकते हैं आप। इज सीमा अ टीचर, आर सीमा एंड आसिम टीचर्स। हियर लुक एट द स्क्रीन, वर्ड ऑर्डर ऑफ इज एम आर, स्टडी द वर्ड ऑर्डर वेरी केयरफुली, सब्जेक्ट प्लस इज एम आर प्लस नाउन, ओके। सो द एग्जाम्पल इज ही इज एन इंजीनियर, सब्जेक्ट प्लस इज एम आर प्लस एडजेक्टिव सेकेंड वर्ड ऑर्डर है। यहाँ पे आई एम सैड, ही इज सैड, दे आर सैड भी बोल सकते हैं। उसी तरह नेक्स्ट सेंटेंस ऑर्डर है सब्जेक्ट प्लस इज एम आर प्लस ए और एन प्लस एडजेक्टिव प्लस नाउन, सीमा एंड आसिमा फेमस डॉक्टर्स। इस तरह ये वर्ड ऑर्डर को बहुत ही गौर से पढ़ें, समझें, उसको अच्छी तरह से लिख लें ताकि आप उसको परफेक्ट हो जाएं, और यू कैन प्रैक्टिस अ प्लेंटी ऑन योर ओन, ओके। लुक एट द थ्री वर्ड ऑर्डर एंड प्रैक्टिस देम थरोली सो दैट आप आगे चलकर जो भी वर्कशीट्स दिए जाएंगे उनको सही से समझ सकेंगे और सही से सॉल्व कर सकेंगे, ओके। सो लेट्स प्रोसीड। ये जो वर्ड ऑर्डर है मैंने उसे फोर टेबल्स में डिवाइड किया है। टेबल वन ए देखें पॉजिटिव स्टेटमेंट सिंगुलर के लिए कैसे इस्तेमाल हो रहा है। लेट्स प्रोसीड एंड सी द अदर एग्जांपल्स। शी इज अ टीचर, शी इज हैप्पी, शी इज अ गुड टीचर, ओके। ये थ्री मैंने ऊपर जो लिखे हैं वो वर्ड ऑर्डर है और नीचे जो लिखे हैं वो एग्जाम्पल्स हैं। नाउ टेबल वन ए पॉजिटिव स्टेटमेंट्स प्लूरल के लिए कैसे इस्तेमाल होगा। सीमा एंड आसिम आर नेवल ऑफिसर्स, सीमा एंड आसिम आर हैप्पी, सीमा एंड आसिम आर गुड ह्यूमन बींग्स, ओके। ऊपर मैंने वर्ड ऑर्डर लिखा है और नीचे टैब्यूलर फॉर्म में मैंने एग्जाम्पल्स दिए हैं, गौर से पढ़ें और समझें, ओके। उसी तरह से टेबल 1B में नेगेटिव स्टेटमेंट्स को सिंगुलर में कैसे लिखा जाता है, टैब्यूलर फॉर्म में देखें। सीमा इजंट अ टीचर, सीमा इजंट हैप्पी, सीमा इजंट अ गुड टीचर। तो यहाँ पे जो लिखा है मैंने वो नेगेटिव में लिखा है और नेगेटिव स्टेटमेंट्स और सिंगुलर में लिखा है। इसी तरह आप दूसरे प्रोनाउंस भी लेकर इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हैं और यूज द कॉन्ट्रैक्शंस मोर बिकॉज कॉन्ट्रैक्शंस आर यूज्ड बाय द नेटिव स्पीकर्स a lot. So from now if you practice then you will become perfect and it sounds very natural when you speak with contractions in English. Table 1B ko dekhe, negative statements plural mein kaise likhe jate hain. They aren't teachers, they aren't happy, they aren't good teachers. Wo teachers nahi hain, wo log khush nahi hain, wo log achhe teachers nahi hain. Is tarah se negative statements plural mein kahenge. उसी तरह टेबल 1C में देखें पॉजिटिव क्वेश्चन सिंगुलर में कैसे पूछेंगे। इज एम प्लस सब्जेक्ट प्लस सिंगुलर नाउन, इज शी अ टीचर, इज शी हैप्पी, इज शी अ गुड टीचर, ओके। इस तरह से पॉजिटिव क्वेश्चंस को सिंगुलर के लिए इस तरह पूछा जाएगा। आप इसकी कितने मरतबा प्रैक्टिस करें उतना आपके लिए बेनिफिट रहेगा। अभी स्क्रीन पर देखें टेबल 1C पॉजिटिव क्वेश्चंस प्लूरल के लिए, ओके। आधे टीचर्स, आधे हैप्पी, आधे गुड टीचर्स, ओके।
हम अक्सर एक दूसरे से क्वेश्चंस पूछते हैं, अगर अच्छे से सीख लें कि किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाने चाहिए, तो आप कॉन्फिडेंस के साथ किसी से भी क्वेश्चंस अच्छी तरह से पूछ सकेंगे। वर्ड ऑर्डर अगर जान जाएंगे तो आगे के डिफ़िकल्ट ग्रामर कॉन्सेप्ट्स भी समझने में बहुत आसानी होगी। आई होप यू अंडरस्टूड इट। टेबल 1D नेगेटिव क्वेश्चंस के लिए सिंगुलर में कैसे पूछेंगे और कब पूछते हैं? अगर हमें किसी ने कहा कि वो टीचर है, किसी ने कहा कि वो टीचर नहीं है, तब डाउट आने पर आप इस तरह के नेगेटिव क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। ओके, इजंट शी अ टीचर? क्या वो टीचर नहीं है? इजंट शी हैप्पी? क्या वो खुश नहीं है? इजंट शी अ गुड टीचर? क्या वो अच्छी टीचर नहीं है? ओके, टेबल 1D को देखें। उसी तरह जब हम नेगेटिव क्वेश्चंस प्लूरल में पूछेंगे तो किस तरह पूछेंगे? आर्ट दे स्टूडेंट्स? आर्ट दे हैप्पी? आर्ट दे गुड टीचर्स? ओके, प्लूरल में इस तरह से नेगेटिव क्वेश्चंस को पूछा जाता है। आप जो है इसकी प्रैक्टिस जितनी भी करेंगे, इट इज़ रियली गुड फॉर यू, बिकॉज यू विल गेट अकस्टम टू आस्किंग सच क्वेश्चंस विथ एनीवन। ओके, अभी जब हम लेट्स टॉक सेशन शुरू करेंगे, तब मैं एक सेंटेंस कहूं तो आप वीडियो को पॉज करें और वही सेंटेंस रिपीट करें और आपके सेलफोन में इसको रिकॉर्ड करें। इसी तरह सारे सेंटेंसेस को रिकॉर्ड करें, फर्स्ट रिकॉर्डिंग, सेकंड रिकॉर्डिंग और थर्ड रिकॉर्डिंग, तीनों को बाद में सुने। आपको महसूस होगा कि आप थर्ड टाइम उन सेंटेंसेस को कॉन्फिडेंस से बोल पा रहे हैं। इमिटेशन टेक्निक एक बहुत ही बेहतरीन सीखने की टेक्निक है। इसको ज़रूर, मैंने जैसे कहा वैसे ही प्रैक्टिस करें। डेफिनेटली यू आर गोइंग टू गेन एक्सपर्टीज इन दिस लैंग्वेज। दिस इज समथिंग वेरी इम्पॉर्टेंट, से इट आउट लाउड विथ मी, बट कीपिंग इन माइंड दैट वी आर प्रैक्टिसिंग पॉजिटिव एंड नेगेटिव स्टेटमेंट्स यूजिंग द ऑक्सिलियरी वर्ब्स विच वी लर्न टूडे, दैट इज एम आर। ओके, जस्ट लुक एट इट, स्टडी द वर्ड ऑर्डर वेरी केयरफुली। He is an engineer. Am sad. Seema and Asim are famous doctors. He is an engineer. He is an engineer. Am sad. Seema and Asim are famous doctors. Seema and Asim are famous doctors. So here we are going to practice. So say it out loud with me, the positive and negative statements using is, am, are, the auxiliary verbs. I am hungry. The room isn't dirty. He isn't thirsty. He is an amateur photographer. I am an absolute beginner. He isn't a naughty child. He isn't an exemplary leader, or he is an exemplary leader. They are exemplary leaders. I am not a famous actor. They are famous actors. This is not an important announcement, or it is an important announcement. He is a courageous army man, or he isn't a courageous army man. In this, we'll practice again, say it out loud, the questions, positive questions and negative questions using is, am, are. Okay, is she married? Isn't she single? Are your children naughty? Is your father a teacher? Aren't they hungry? Isn't that your car? Are the cars blue? So my dear students, I'm pretty sure you have understood the lesson thoroughly. Do practice to become an expert in the topic taught today. New viewers are requested to subscribe to our channel English Flight Academy. Hit the bell icon to get notifications of all the upcoming videos. If you don't click the bell icon, all notifications icon, you'll miss some of the important videos in this grammar series. Do click the like button if you feel the topic is simplified and share the video with your family and friends. Until we meet next, goodbye, take care of yourself, happy learning.